اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا محترم امیر صاحب معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس جلسے میں اس عاجز کو تعلق باللہ کے لیے خدمت خلق ضروری ہے کہ موضوع پر تقریر کرنے کا ارشاد ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے انسانی تخلیق کا مقصد عبادت بتایا ہے کیونکہ یہی وہ ذریعہ ہے جس سے مخلوق کا اپنے خالق سے مضبوط تعلق قائم ہو سکتا ہے ہم جانتے ہیں کہ عبادت کے مختلف طریق ہیں جن سے روشناس کروانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مختلف زمانوں میں اور مختلف مقامات پر انبیاء مبعوث فرمائے ان پاکیزہ وجودوں نے بھی خدا تعالیٰ کا قرب اور پیار حاصل کر کے یہ بتایا کہ اگر کسی نے اپنے رب سے اپنے تعلق کو بڑھانا ہے تو اس کے لیے کون سے اعمال بجا لانا ضروری ہیں ہمارے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہر معاملے میں ساری دنیا کے لیے بہترین مشعل راہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں اللہ تعالیٰ کے حقوق ادا کرنے کی بے انتہا کوشش کی وہاں مخلوق کی ہمدردی میں بھی اپنی جان گداز کیے رکھی چنانچہ کسی یتیم اور بیوہ کی خبر گیری ہو کسی بیمار کی تیمارداری ہو اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ ہو اپنے دوستوں کی ضروریات کا خیال رکھنا ہو دشمن کے ظلموں پر صبر کرنا ہو یا ان کے شدید مظالم کے جواب میں عفو کی تعلیم کا عملی اظہار کرنا ہو غلاموں کی آزادی کا مسئلہ ہو اور پھر انسان تو انسان بے زبان جانوروں کی بہبود کا معاملہ ہی کیوں نہ ہو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا روشن اسوہ نہایت شان سے دیگر تمام انبیاء کے مقابلے میں نمایاں اور ممتاز نظر آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ الخلق و عیال اللہ یعنی خدا تعالیٰ کی مخلوق اس کا اہل و عیال ہے یعنی اگر ہم خدا تعالیٰ کی مخلوق سے محبت اور شفقت کا سلوک رکھیں گے تو ہی ہم خدا تعالیٰ سے ایک زندہ تعلق قائم کر سکیں گے اور اپنے خالق کا پیار حاصل کرنے والے بن سکیں گے اس کی مثال یوں دی جا سکتی ہے کہ جو شخص کسی بچے سے بے جا سختی سے پیش آتا ہے اور اسے شفقت کا سلوک نہیں کرتا تو اس بچے کی ماں ایسے شخص پر خوش نہیں ہوگی بلکہ اس سے ناراض ہوگی اس کی مثال کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہمارا خالق ہے وہ اپنی مخلوق سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرنے والا ہے ہم پھر یہ کس طرح سمجھ لیں کہ ہم صرف نماز روزہ اور دیگر عبادات بجا لا کر اپنا حق عبودیت ادا کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ہم پر جو بے انتہا احسانات ہیں ان میں سے ایک عظیم احسان یہ بھی ہے کہ ہم حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لا کر اس مومنین اور اعمال صالح بجا لانے والوں کی اس جماعت کا حصہ بن گئے ہیں جنہوں نے اس زمانے کے امام نے حقیقی اسلامی تعلیم دے کر ظلمت سے نکالا ہے اب یہ ہمارے اوپر ہے کہ ہم اس روشنی سے کتنا فائدہ اٹھاتے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے انا لننصر رسلنا
वल्लज़ीना आमनू फिल हयाति दुनिया व यौम यकूमुल अशहाद। के यकीनन अपने रसूलों की और उन पर ईमान लाने वालों की इस दुनिया में भी ज़रूर मदद करेंगे और उस दिन भी जब गवाह खड़े होंगे। अब हमारे ऊपर है कि हम अपनी वफा के मियार कितने बुलंद करते हैं और अल्लाह ताला और उसके मुरसिलों के इरशादात पर कितना अमल करते हैं। हमें इस ज़माने के इमाम और हकम और अदल हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने ये बात सिखाई है कि खुदा ताला की किताब कुरान करीम के दो ही बुनियादी हुक्म हैं, एक हकूकुल्ला और दूसरा हकूकुल इबाद। बाकी सारा कुरान इन दो अहकाम की तशरीह है। हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम जमात को नसाए करते हुए फरमाते हैं, अल्लाह ताला किसी की परवाह नहीं करता मगर साले बंदों की। आपस में अख़ुव्वत और मोहब्बत को पैदा करो और दरिंदगी और इख्तलाफ को छोड़ दो। हर एक किस्म के हज़ल और तमस्खुर से मुतलकन किनारा कश हो जाओ, क्योंकि तमस्खुर इंसान के दिल को सदाकत से दूर करके कहीं का कहीं पहुंचा देता है। आपस में एक दूसरे के साथ इज्जत से पेश आओ। हर एक अपने आराम पर अपने भाई के आराम को तरजीह देवे। अल्लाह ताला से एक सच्ची सुलो पैदा कर लो और उसकी इताअत में वापस आ जाओ। अल्लाह ताला का गज़ब ज़मीन पर नाजिल हो रहा है और इससे बचने वाले वही हैं जो कामिल तौर पर अपने सारे गुनाहों से तौबा करके उसके हुजूर में आते हैं। तुम याद रखो कि अगर अल्लाह ताला के फरमान में तुम अपने तई लगाओगे और उसके दीन की हमायत में सही हो जाओगे तो खुदा तमाम रुकावटों को दूर कर देगा और तुम कामयाब हो जाओगे। क्या तुमने नहीं देखा कि किसान उम्दा पौधों की खातिर खेत में से नाकारा चीज़ों को उखाड़ कर फेंक देता है और अपने खेत को खुशनुमा दरख्तों और बारआवर पौधों से आरास्ता करता है और उनकी हिफाजत करता और हर एक ज़र्र रिसा और नुकसान पहुंचाने वाली चीज़ से उसको बचाता है। इसी तरह खुदा ताला का अपनी जमात के साथ सलूक है और जो कमज़ोर पड़ जाते हैं वो कट जाते हैं। हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, चाहिए कि तुम खुदा के अजीज़ों में शामिल हो जाओ। हर एक आपस के झगड़े और जोश और अदावत को दरमियान में से उठा दो। क्या अब वो वक्त है कि तुम अदना बातों से एराज करके अहम और अजीम शान कामों में मसरूफ़ हो जाओ। लोग तुम्हारी मुखालफत करेंगे, फरमाया किसी की परवाह ना करो। इस बात को वसीयत के तौर पर याद रखो कि हरगिज़ तुंदी और सख्ती से काम ना लेना। हमारी अखलाकी हालतों की दुरुस्ती और हकूकुली बात की तरफ तवज्जो दिलाते हुए एक मौके पर आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, एक हदीस में आया है कि क़यामत में अल्लाह ताला बाज़ बंदों से फरमाएगा कि तुम बड़े बरगजीदा हो और मैं तुमसे बहुत खुश हूँ, क्योंकि मैं बहुत भूखा था, तुमने मुझे खाना खिलाया, मैं नंगा था, तुमने कपड़ा दिया, मैं प्यासा था, तुमने मुझे पानी पिलाया, मैं बीमार था, तुमने मेरी इयादत की। वो कहेंगे कि या अल्लाह, तू तो इन बातों से पाक है, तू कब ऐसा था जो हमने तेरे साथ ऐसा किया। तब फरमाएगा कि मेरे फलां फलां बंदे ऐसे थे, तुमने उनकी खबरगीरी की, वो ऐसा मामला था कि गोया तुमने मेरे साथ ही किया। फिर एक और ग्रोह पेश होगा, उनसे कहेगा तुमने मेरे साथ बुरा मामला किया, मैं भूखा था, तुमने मुझे खाना ना दिया, प्यासा था, पानी ना दिया, नंगा था, मुझे कपड़ा ना दिया, मैं बीमार था, मेरी इयादत ना की। तब वो कहेंगे कि या अल्लाह, तू तो ऐसी बातों से पाक है, तू कब ऐसा था जो हमने तेरे साथ ऐसा किया। उस पर वो फरमाएगा कि मेरा फला फला बंदा इस हालत में था और तुमने उसके साथ कोई हमदर्दी और सलूक ना किया, वो गोया मेरे ही साथ करना था। यहाँ कोई शर्त नहीं कि मुसलमान है या हिंदू है या ईसाई है या कौन है। फरमाया गर्ज नोए इंसान पर शफकत और उससे हमदर्दी करना बहुत बड़ी इबादत है और अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए ये एक ज़बरदस्त ज़रिया है। मगर मैं देखता हूँ, हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं देखता हूँ कि इस पहलू में बड़ी कमज़ोरी जाहिर की जाती है। दूसरों को हकीर समझा जाता है, उन पर ठट्ठे किए जाते हैं,
उनकी खबर गिरी करना और किसी मुसीबत और मुश्किल में मदद देना तो बड़ी बात है। जो लोग रबा के साथ अच्छे सलूक से पेश नहीं आते बल्कि उनको हकीर समझते हैं, मुझे डर है कि वो खुद इस मुसीबत में मुबतला ना हो जावें। अल्लाह ताला ने जिन पर फजल किया है उसकी शुक्रगुजारी यही है कि उसकी मखलूक के साथ एहसान और सलूक करें और इस खुदा दाद फजल पर तकब्बुर ना करें और वहशियों की तरह गुरबा को कुचल ना डालें। असल बात यह है कि सबसे मुश्किल और नाजुक मरहला हुकूकुल इबाद ही का है, क्योंकि हर वक्त उसका मामला पड़ता है और हर आन ये इब्तला सामने रहता है। बस इस मरहले पर बहुत ही होशियारी से कदम उठाना चाहिए। मेरा तो ये मज़हब है कि दुश्मन के साथ भी हद से ज़्यादा सख्ती ना हो। बाज़ लोग चाहते हैं कि जहाँ तक हो सके उसकी तखरीब और बर्बादी के लिए सही की जावे, फिर उसकी फ़िक्र में पढ़कर जायज़ और नाजायज़ उमूर की भी परवाह नहीं करते। उसको बदनाम करने के वास्ते झूठी तोहमत उस पर लगाते हैं, इफ्तरा करते हैं, उसकी गीबत करते हैं और दूसरों को उसके खिलाफ उकसाते हैं। अब बताओ कि मामूली दुश्मनी से किस कदर बुराइयों और बदियों का वारिस बना, और फिर ये बदियां जब अपने बच्चे देंगी तो कहां तक नौबत पहुंचेगी। अब मैं आपके सामने उस्वा इंसान कामल हजरत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुकूकली बात के मुतालिक चंद इशादात रखूंगा, जिन पर अमल करने से हमें अपने खालिक का प्यार मिल सकता है। हदीस शरीफ में आया है, आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं और यतीम की देखभाल करने वाला जन्नत में इस तरह होंगे जिस तरह दो उंगलियां। अपनी दो उंगलियां खड़ी करके मिलाकर बताया कि इस तरह, यानी ऐसा शख्स मेरे करीब होगा। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मुतअद्दिद यतीमों की परवरिश कर हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मुतअद्दिद यतीमों की परवरिश करती थी। एक दफ़ा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर दरियाफ्त किया कि अगर मैं अपने शोहर और यतीमों पर सदक़े की रकम खर्च करूं तो क्या ये जायज़ होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसका दोहरा सवाब मिलेगा, एक कराबत का और दूसरा सदक़े का। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान की बदबख्ती के लिए यही काफ़ी है कि वो अपने मुसलमान भाई को हकारत की नज़र से देखे। इंसान कमज़ोर है और मुमकिन है कि उसके मुताबिक ऐसा करना कोई गुनाह ना हो और ऐसी सोच ना अनजाने में उसके अंदर जन्म ले ले, इसलिए अपना मुहासबा करते रहना चाहिए। क्या हम अपने आप को आलम और अपने भाई को कम इल्म तो नहीं समझ रहे, या हमें इस बात पर गुमंड तो नहीं कि हम बहुत मालदार हैं, बड़ा बंगला है, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं और हमारा फलां भाई किसी छोटे से मकान में रहता है। इसी तरह आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला से अपनी हिफाजत और रहमत में रखेगा और उसे जन्नत में दाखिल करेगा जो कमज़ोरों पर रहम करे, माँ बाप से मोहब्बत करे और खादमों और नौकरों से अच्छा सलूक करे। खिदमत खल्क में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा भी हर पहलू से मुमताज़ नज़र आते हैं। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खिलाफत से पहले मदीना के एक घर में बकरियों का दूध धोया करते थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब खलीफा बने तो उस घर की एक कम सिन लड़की कहने लगी, कौन धोएगा? हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, मैं ही तुम्हारी बकरियाँ दोहूँगा। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम जहाँ कर्ज़दारों का कर्ज माफ़ करके या उन्हें मोहलत देकर उनकी खिदमत करते थे, इसी तरह मकरूज की तरफ से कर्ज अदा करके भी खिदमत बजा लाते। एक दफ़ा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फलां कबीले का कोई शख्स यहाँ है। एक सहाबी ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह, मैं हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा भाई कर्ज में दबा हुआ है। उस सहाबी ने अगले रोज़ उसका कुल कर्ज अदा कर दिया। एक दफ़ा एक शख्स फोत हो गया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की गई कि उसकी नमाज जनाजा पढ़ाएँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप लोग जनाजा पढ़ लें, क्योंकि ये मकरूज है, इसलिए मैं नहीं पढ़ूंगा। इस पर हज़रत अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज़ किया कि हुजूर, मैं इसके कर्ज़ की अदायगी के ज़िम्मे अपने लेता हूँ।
हजूर ने दरियाफ्त फरमाया कि जिम्मेदारी वफा के साथ पूरी करोगे? उन्होंने कहा जी हजूर। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स का जनाजा पढ़ाया। अशरी कबीले के लोग मदीना में हिजरत करके आ गए थे। उन लोगों में बाहम तावुन और मदद की रूह थी, जबकि गजवात के दौरान या मदीना में रहते हुए उनका ज़ादे राह ख़त्म हो जाता या खाने पीने का सामान कम हो जाता तो हर शख्स के घर में जो कुछ होता वो सब लाकर एक जगह इकट्ठा करते और फिर सब में बराबर तकसीम कर लेते। इनकी इसी खूबी की वजह से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि वह मुझसे हैं और मैं उनमें से। हज़रत अमीर मुआविया से हज़रत अबू मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अज़दी ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह ताला जिस शख्स को मुसलमानों का वाली और हुक्मरान बनाए और वो उनकी ज़रूरतों और हाजतों से आँख बंद करके पर्दे में बैठ जाए तो खुदा भी क़ियामत के दिन उसकी हाजतों के सामने पर्दा डाल देगा। इस फरमान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर इतना असर हुआ कि आपने लोगों की हाजत बरदारी और ज़रूरियात पूरी करने के लिए एक मुस्तकिल आदमी मुकर्रर कर दिया। मदीना की अतराफ में कमज़ोर नाबीना औरत रहती थी। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसके घर उसकी खिदमत गुजारी के लिए जाते। एक बार उन्होंने महसूस किया कि कोई शख्स उनसे भी पहले यह खिदमत सर अंजाम दे देता है। उन्होंने सोचा कि ये कौन शख्स है जो मुझसे भी पहले कार्य सवाब से बहरा याब हो जाता है। कई दिनों की जिदोजहद के बाद उन्हें मालूम हुआ कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु हैं जो इस ज़ईफ़ा और कमज़ोर की खिदमत करती हैं। बेइख्तियार कहने लगे, या खलीफा रसूल, अल्लाह की कसम है रोज़ आप ही सबकत ले जाते हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मामूल था कि मुजाहिदीन के घरों में जाते, उन्हें सौदा सलफ ला देते। मकाम जंग से कासिद आता तो मुजाहिदीन के खतूत उनके घरों में पहुंचाते। जिस घर में कोई पढ़ा लिखा ना होता खुद ही उन्हें पढ़कर सुनाते, उनकी तरफ से जवाब लिखते, रात को अमूमन आबादी का हाल मालूम करने के लिए गश्त करते। एक दफ़ा गश्त करते हुए मदीना से 3 मील के फासले पर मकाम हिरा पहुँचे, देखा कि एक औरत कुछ पका रही है और पास बच्चे बैठे रो रहे हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बच्चों के रोने की वजह पूछी तो उस औरत ने कहा, बच्चे भूख से तड़प रहे हैं, मैंने उनको बहलाने के लिए खाली हंडिया चूल्हे पर चढ़ा रखी है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसी वक्त मदीना आए और आटा घी गोश्त और खजूरें लेकर चले। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ग़ुलाम ने कहा, मैं उठा लेता हूँ। आपने फरमाया, क़ियामत के दिन मेरा बार तुम नहीं उठाओगे। और ख़ुद ही सब सामान उठाकर औरत के पास गए तो उसने खाना पकाकर बच्चों को खिलाया। एक दफ़ा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बाज़ार में एक औरत ने रो कर कहा कि ऐ अमीरुल मोमिनीन, मेरा खावंद फोत हो गया है और छोटे छोटे बच्चे पीछे छोड़ गया है। उनके पास ना खेती है, ना ज़मीन, ना मवेशी, ना जानवर, और वो कुछ कमाने के काबिल भी नहीं। मुझे डर है कि वो भूख के हाथों हलाक ना हो जाएं। उसकी ये बात सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बैतुल माल गई और एक ऊंट पर 2 बोरे अनाज और कुछ ज़रूरी सामान रखा। फिर वो ऊंट ले जाकर उस औरत को दे दिया और फरमाया, ये ऊंट और सामान ले लो, और अभी ये सामान ख़त्म नहीं होगा कि अल्लाह ताला और बंदोबस्त फरमा देगा। ग़ुलामों को आज़ाद करवाना भी सहाबा रज़वानुल्लाह अलैहिम का मामूल था। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ख़ास तौर पर मक्का में बूढ़ों और औरतों को इस्लाम लाने पर ख़रीद कर आज़ाद फरमा दिया करते थे। एक दफ़ा आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद ने कहा कि अगर कभी मर्दों को ख़रीद कर आज़ाद किया करो तो वो तुम्हारी मदद करेंगे, तुम्हें फ़ायदा पहुँचाएँगे और तुम्हारे दुश्मनों को तुमसे दूर रखेंगे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मैं तो इस खिदमत से सिर्फ़ अल्लाह ताला की रज़ा चाहता हूँ। एक दफ़ा हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने ग़ुलामों के निगरान से पूछा, क्या ग़ुलामों को खाना खिला दिया है? उसने कहा, अभी नहीं। फरमाने लगे, जाओ उन्हें खाना खिलाओ, क्योंकि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि आदमी के गुनहगार होने के लिए यही काफ़ी है कि वह उनसे उनकी खुराक रोक ले जिन पर वो इख्तियार रखता है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کئی یتیم بچوں کی پرورش فرماتی تھیں، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان یتیم بچوں کے اموال تجارت میں لگا دیتی تا ان کو فائدہ پہنچے۔ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک دفعہ اداس دیکھ کر ان کی اہلیہ نے وجہ پوچھی تو کہنے لگے، میرے پاس ایک بڑی رقم جمع ہو گئی ہے اور میں اس فکر میں ہوں کہ اس سے کیا کروں۔ اہلیہ نے کہا، اسے تقسیم کر دیجئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی وقت جا 400,000 کی رقم اپنی قوم کے مستحقین میں تقسیم کر دی۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں مدینے میں قحط پڑ گیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تجارتی قافلہ سب سے پہلے مدینہ پہنچا۔ اونٹوں کی قطاروں کی قطاریں غلے سے لدی ہوئی تھیں۔ مدینہ کے کئی تاجر 1.5 گنا زیادہ قیمت ادا کر کے بھی وہ مال خریدنے کے خواہش مند تھے، لیکن حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، مجھے اس سے زیادہ نفع ملتا ہے کیونکہ میرا خدا مجھے 1 درہم کے مقابلے پر 10 درہم کی نوید سناتا ہے۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان تمام اونٹوں پر لدا ہوا مال مدینے کے غرباء کے لیے وقف کر دیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، اسلام احمدیت، اسلام احمدیت، جلسہ سلانہ سوئٹزرلینڈ، جلسہ سلانہ سوئٹزرلینڈ، نعرہ تکبیر۔ ایک دن حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ طواف کر رہے تھے، اسی حالت میں ایک شخص نے آپ کو اپنی کسی ضرورت کے لیے ساتھ لے جانا چاہا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ طواف چھوڑ کر اس کے ساتھ ہو گئے، اور جب اس کی ضرورت پوری کر کے واپس آئے تو کسی نے اعتراض کیا کہ آپ طواف چھوڑ کر اس کے ساتھ کیوں چلے گئے؟ فرمایا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص اپنے مسلمان بھائی کی ضرورت پوری کرتا ہے اس کی ضرورت پوری ہو جاتی ہے، تو جانے والے کو ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب ملتا ہے، اگر پوری نہ بھی ہو تو بھی ایک عمرے کا ثواب مل جاتا ہے، اس لیے میں نے طواف کی بجائے پورے ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب حاصل کیا اور پھر واپس آ کر طواف بھی پورا کر لیا۔ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک شخص نے قرض لیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقررہ میعاد کے بعد جب بھی اس سے رقم لینے آتے وہ چھپ جاتا۔ ایک دن آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے جا لیا اور چھپنے کی وجہ پوچھی۔ اس نے کہا کہ سخت تنگ دست ہوں، میرے پاس کچھ نہیں کہ قرض ادا کر سکوں۔ یہ سن کر حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ دیدہ ہو گئے اور یہ کہتے ہوئے اسے مزید مہلت دے دی کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، جو شخص اپنے قرض دار کو مہلت دیتا ہے یا اس کا قرض معاف کر دیتا ہے وہ قیامت کے دن عرش کے سائے میں ہوگا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب شام سے واپس آ رہے تھے تو چند آدمیوں کو دیکھا کہ دھوپ میں کھڑے ہیں اور ان کے سر پر تیل ڈالا جا رہا ہے۔ لوگوں سے پوچھا کہ یہ کیا ماجرا ہے، معلوم ہوا کہ ان لوگوں نے جزیہ ادا نہیں کیا، اس لیے ان کو سزا دینے کے لیے ان کے سر پر تیل ڈالا جا رہا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دریافت کیا کہ آخر ان کا کیا عذر ہے، لوگوں نے کہا ناداری۔ فرمایا، چھوڑ دو اور ان کو تکلیف نہ دو، میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں کو تکلیف نہ دو، جو لوگ دنیا میں لوگوں کو عذاب پہنچاتے ہیں خدا قیامت میں ان کو عذاب پہنچائے گا۔ بلکہ آپ نے اپنے گورنر کو لکھا، آپ اپنے گورنر کو لکھا کرتے تھے کہ مسلمانوں کو منع کیا جائے کہ زمینوں پر ظلم نہ کرنے پائیں، نہ ان کو نقصان پہنچائیں، نہ ان کا مال بے وجہ دکھانے پائیں۔ ایک دفعہ مدینے میں ایک ایسا شخص آیا جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دشمن تھا، اس کے پاس سواری نہ تھی نہ زیادہ راہ، بڑا پریشان تھا۔ کسی نے کہا، یہاں حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کر کوئی سخی نہیں، ان کے پاس جاؤ۔ وہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ نے اس سے سواری اور زاد راہ مہیا کیا۔ کسی نے کہا کہ یہ تو آپ کے والد کا دشمن تھا، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے یہ حسن سلوک کیا۔ فرمایا، وہ اس کا ظرف ہے، یہ ہمارا ظرف ہے۔ ایک دفعہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ایک مہمان آیا۔
आपने अपने घर अजवाज मुतहरात के यहाँ पैगाम भिजवाया कि मेहमान नवाजी का कुछ इंतज़ाम करें, मगर हालात की मजबूरी की वजह से किसी घर में भी इंतज़ाम ना हो सका, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़वानुल्लाह अलैहिम को तहरीक फरमाई कि कौन इस मेहमान की तवाज़ो कर सकता है। हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बखुशी हामी भर ली और घर जाकर अपनी अहलिया से कहा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेहमान है, उसकी ज़ियाफ़त करें। अहलिया ने कहा, घर में खाना तो फ़कत बच्चों के लिए है, लेकिन इन इसार पेशा मियाँ बीवी ने यह तदबीर की कि बच्चों को भूखा सुला दिया और खाना तैयार करके मेहमान के सामने पेश कर दिया, और ऐन खाने के वक्त घर की मालका चिराग दुरुस्त करने के बहाने उठी और उसे गुल कर दिया ताकि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेहमान पेट भर कर खा ले, और इस तरह खुद मेज़बान खाने में अमलन शरीक ना हुए, मगर मेहमान के इकराम की खातिर खाली मुँह हिलाते हुए मचाके लेते रहे और खुद रात फाके से गुजारी, मगर मेहमान की खातिरदारी में फ़र्क ना आने दिया। सुबह जब हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात मेहमान के साथ जो सलूक तुमने किया, खुदा तआला भी तुम्हारी ये अदाएँ देख कर मुस्करा रहा था। इस्लाम की तजदीद और ईमान को सुरैया से वापस लाने के लिए सादिकुल मस्तूक हज़रत अक्तस मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोइयों के ऐन मुताबिक मबूस होने वाले आपके गुलाम सादिक और रहानी फर्जंद हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के शबो रोज़ अपने आका मुता के नक्शे कदम पर चलते हुए खिदमत इंसानियत ही के गिर्द घूमते नज़र आते हैं। चुनाचे अपनी इंतहाई मसरूफियात के बावजूद कभी घंटों खड़े होकर गरीब मरीजों को दवाएं बनाकर देते नजर आते हैं, कभी किसी सितम रसीदा की लंबी दास्तान सुनकर उसकी दिलजोई कर रहे हैं, कहीं राह चलते चलते रुक जाते हैं ताकि एक बुढ़िया को वो तहरीर पढ़कर सुना दें जो वह हाथ में पकड़े लोगों से पढ़ने की इल्तजा करती फिरती है। फिर आप अलैहिस्सलाम ने अपने ऐसे रिश्तेदारों को भी हमेशा माफ फरमा दिया जो सारी जिंदगी आप पर हर मुमकिन जुल्म रवा रखते रहे, बल्कि आप अलैहिस्सलाम ने ऐसे दुश्मनों की भी माली मदद फरमाई जिनकी जबानें और कलम आप अलैहिस्सलाम के खिलाफ बोलते और लिखते थकते न थे। आप अपनी दिली तमन्ना का इजहार अपने एक फारसी शेर में इस तरह फरमाते हैं, मेरा मकसूद और मतलूब और तमन्ना खिदमत खलकस हमी कारम हमी बारम हमी रस्मम हमी राहम, यानी मखलूक खुदा की खिदमत करना मेरी जिंदगी का मकसद, मेरी आरजू और मेरी दिली ख्वाहिश है, यही मेरा काम है, यही मेरा ईमान है, यही मेरी आदत है और यही मेरी जिंदगी का तरीक। हजरत खलीफतुल मसीह खामी सैयदुल्लाह ताला इब्न अलअज़ीज़ फरमाते हैं, आला अखलाक की बजावरी और हकूकुल इबाद का ख्याल रखना भी उसी कदर जरूरी है जिस कदर इबादत करना। एक मोमिन उसी सूरत में सही आबद बन सकता है जबकि वो हकूकुल इबाद अदा करने वाला भी हो, इसीलिए हज़रत अक्तस मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने इस तरफ बहुत तवज्जो दिलाई है। आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, दुनिया में इस जमाने में निफाक बहुत बढ़ गया है, बहुत कम हैं जो इखलास रखते हैं, इखलास और मोहब्बत शोबाए ईमान है, आपको खुदा आपकी मोहब्बत और इखलास का अजर दे और तकवीयत अता फरमाए। फरमाया, अखलाक फाजला उसी का नाम है कि बगैर किसी इवज मुआवजा के ख्याल से नोए इंसान से नेकी की जावे, इसी का नाम इंसानियत है। अदना सिफत इंसान की ये है कि बदी का मुकाबला करने या बदी से दरगुजर करने की बजाय बदी करने वाले के साथ नेकी की जावे, ये सिफत अंबिया की है और फिर अंबिया की सोहबत में रहने वालों की है, और उसका मुकम्मल नमूना आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह अलैहिम में है। खुदा ताला हरगिज़ ज़ाय नहीं करता उन दिलों को कि उनमें हमदर्दी बनीनो इंसान की हो। फरमाया, सिफात हसना और अखलाक फाजला के दो ही हिस्से हैं और वही कुरान शरीफ की पाक तालीम का खुलासा और लब लुबाब हैं। अव्वल के हक़ुल्लाह की अल्लाह ताला के हक अदा करने में इबादत करना, फिस्क फजूर से बचना
और कुल मुहर्रमात इलाही से परहेज करना और अवामर की तामील में कमर बरसा रहना। दोम ये कि हक्कुल इबाद अदा करने में कोताही ना करे और बनीनो इंसान से नेकी करे। बनीनो इंसान के हकूक बजा लाने वाले लोग खा हक्कुल्ला को अदा करते ही हों बड़े खतरे में हैं। फरमाया कि अल्लाह ताला का हक अदा करने वाले लोग जो हैं अगर बनीनो के हकूक अदा नहीं कर रहे तो बड़े खतरे में हैं, क्योंकि अल्लाह ताला तो सत्तार है, गफ्फार है, रहीम और हलीम है और माफ करने वाला है। उसकी आदत है कि अक्सर माफ कर देता है, मगर बंदा कुछ ऐसा वाक्य हुआ है कि कभी किसी को कम ही माफ करता है। बस अगर इंसान अपने हकूक माफ ना करे तो फिर वो शख्स जिसने इंसानी हकूक की अदायगी में कोताही की हो या जुल्म किया हो, खा अल्लाह ताला के अहकाम की बजा आवरी में कोशा ही हो और नमाज रोजा वगैरह अहकाम शरिया की पाबंदी करता ही हो, मगर हक्कुल इबाद की परवाह ना करने की वजह से उसके और अमाल भी हब्त होने का अंदेशा होता है। गर्ज मोमिन हकीकी वही है जो हकुल्ला और हकुकुल इबाद दोनों को पूरे इल्तजाम और एहतियात से बजा लाए, जो दोनों पहलुओं को पूरी तरह से मद्देनजर रखकर अमाल बजा लाता है, वही है कि पूरे कुरान पर अमल करता है, वरना निस्फ कुरान पर ईमान लाता है। बस जरूरी है कि अगर हम अल्लाह ताला का कुर्ब और उसका प्यार चाहते हैं तो हुकूकुल्ला के साथ साथ हुकूकुल इबाद का भी ख्याल रखें और खसूसन दूसरे इंसानों की तकालीफ का मदावा करने के लिए अपनी तमाम सलाहियतों के साथ खिदमत खल्क के लिए तैयार रहें। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।